तो ये देखिए दोस्तों, हमने मंगाया है मोटरोला का साउंड बार, फ्लिपकार्ट से मंगाया है हमने। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके साथ क्या क्या आया है। ये टोटल 160 वाट का है और इसका प्राइस 6000 रुपये है। तो दोस्तों ये है इसका बेस, इसका बफर 80 वाट का है और इसका लाइनर भी 80 वाट का है। इसकी डिस्प्ले एलईडी है और इसका वॉल्यूम पॉइंट 32 तक है। इसकी टेस्टिंग हम नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।